हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सुफियान कार शॉर्ट्स में। तो देख सकते हो आज हमारे पास है ये ट्रैक्सस कार जो कि 4x4 आती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, क्योंकि तभी मैं न्यू वीडियो डालूँ ऑफरोडिंग के तो सबसे पहले नोटिफिकेशन जाए आपको। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देख सकते हो ये 4x4 है। कितनी अमेजिंग तरीके से सूखे जंगल में हम लोग ऑफरोड कर रहे हैं। तो गाड़ी का लुक चेक करें आप। ओवरऑल ऊपर अपना कैंप किट है। तो देख सकते हो गाइस कितने ही ज़्यादा अमेजिंग तरीके से इसके टायर्स भी चलते हैं। गाइस पीछे अपनी स्टेपनी है, इधर पत्थर बहुत है, पंक्चर हो गए तो यूजफुल हो जाएगी। तो देख सकते हो गाइस कितने ही ज़्यादा अमेजिंग तरीके से ऑफरोड कर रही है, अच्छी करने में चल रही है।